यार तंग चंगो बोलो दवाई दवाई दिन दी खोलता है एक पुगो से मार ले के फर्क पड़ो देसी दवाई ले ले तेरे देसी दवाई काम थोड़ी करे यार। मैं तो 10 मिनट बाद में चक्कर आ गया। मैं तो तुम चक्कर आ गया मन लगा भाईड़ा तो सुक्की ले ली पानी मिला के लेनो तय। तो अब क्या करा? अब तो एक इलाज है के बताओ। नीचे झुक दूं 2 मिनट में कान छोड़ देगी।